अगर किसी पेशेंट में पहले पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस फेफड़ों की टीबी रही है और उसे दोबारा कुछ अर्से बाद खांसी रहने लगी है और वो खांसी क्रॉनिक बार बार आ रही है और चाहे वो खुश्की हो और उसके साथ कुछ बुखार भी होता है, चाहे लो ग्रेड फीवर बार बार होता हो, तो उसमें टीबी के लिए इन्वेस्टिगेशन ज़रूर करनी चाहिए। थैंक यू।